टीवी के इस वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको हमारे सौरमंडल में मौजूद सूर्य और बाकी सभी ग्रहों की आवाज़ें सुनाऊंगा। परंतु उससे पहले आपके मन में एक प्रश्न आता होगा कि अंतरिक्ष में तो वायुमंडल ही नहीं है, तो फिर हम ग्रहों की आवाज़ें कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। दरअसल ग्रहों की ये आवाज़ें अंतरिक्ष में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के रूप में होती हैं और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को गमन करने के लिए साउंड वेव्स की तरह किसी वायुमंडल की जरूरत नहीं होती। इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को हम सुन नहीं सकते, परंतु हमारे पास ऐसे इक्विपमेंट्स हैं जो इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को मैकेनिकल वेव्स में बदल सकते हैं। दोस्तों, मेरा आपसे निवेदन है कि आप इस वीडियो में हेडफोन्स का प्रयोग करें ताकि आपको इस वीडियो का आनंद मिल सके। सूर्य की आवाज। बुध यानी मरकरी ग्रह की आवाज। शुक्र यानी वीनस ग्रह की आवाज। हमारे पृथ्वी की आवाज। मंगल यानी मार्स की आवाज। बृहस्पति यानी जुपिटर की आवाज। शनि यानी सैटर्न ग्रह की आवाज।
यूरेनस ग्रह की आवाज, नेपच्यून ग्रह की आवाज, और अंत में प्लूटो की आवाज।